यदि आपको है भयानक खांसी की बीमारी है, खांसी किसी भी तरह से ठीक नहीं हो रहा हो, तो सेवना की छाल को, सूखी हुई छाल को आप पाउडर कर लें, पाउडर करके रख लें। पाउडर करके रखने के बाद में आप उस पाउडर के अंदर लगभग 1 ग्राम सौंठ और आधा ग्राम सेवना का पाउडर, उसको शहद मिला करके चटा दें। यदि सुबह शाम शहद मिला करके चटाते हैं तो सेवना का पाउडर और सौंठ का पाउडर निश्चित रूप से देता है खांसी को आराम। तो एक पौधा बहुत सारे लाभकारी गुणों से भरपूर है। यह बहुत ही पवित्र पौधा है, बहुत ही गुणकारी पौधा है, बहुत ही लाभकारी पौधा है। और इसकी हाइट भी, अभी सर्दी का मौसम है तो आप देख रहे हैं इसके अंदर थोड़ी सी पत्तियां मुरझाने की स्थिति में हैं। इनको घर के पास में लगा सकते हैं, आंगन में लगा सकते हैं। ये आपके घर को, शोभा को बढ़ाएगा और महामारी और इन व्याधियों से आपको मुक्त रखेगा। यह सोनापाठा सेवना का वृक्ष